साहब जी खाना खा लिया हो तो प्लेट ले जाऊं? 12 14। हाँ खा लिया, ये तो नंबर है। ये लो ले जाओ। तभी ये बूढ़ा खाने को उठाकर वहाँ से ले जाने लगता है, लेकिन तभी पास बैठी लड़की बूढ़े को देख लेती है तो लड़की कुर्सी से उठकर बूढ़े का पीछा करने लगती है। फिर जैसे ही लड़की पर्दा हटाती है तो वह देखती है कि बूढ़ा साहब जी का झूठा खाना खा रहा है। तभी लड़की अगले दिन अपने साहब के ऑफिस आती है और कहती है, साहब आपको पता है आपका बचा हुआ खाना कौन खाता है? तभी लड़का कहता है, मैं ना बचा हुआ खाना काका को दे देता हूँ और वो ना कुत्तों को डाल देते हैं। तभी लड़की कहती है, साहब मैं ना आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ। इतना कहते ही लड़की साहब को बूढ़े के पीछे ले जाने लगती है, लेकिन आगे जो हुआ। बेटा मुझे इग्नोर मत करना। आज जो भी इस वीडियो को एक लाइक करके सब्सक्राइब करेगा उसको 2 घंटे में खुशखबरी मिलेगी। यकीन ना हो तो करके देख लो और जाते जाते कमेंट में जय श्री राम जरूर लिख देना। तभी लास्ट में लड़का बूढ़े को खाना खाते हुए पकड़ लेता है।